चल चिंटू, मुझे पानी से बाहर निकाल। ऐ हे मैं तो निकल गई। सुनो जी, तुम भी मुझे ऐसे ही निकालो ना। तू रेडी हो, मैं उछल के बैठती हूँ। आज तो मैं अकेले ही जंप करके ही रहूंगी। अरे दया रे दया, आज मैं अपने होठों को एकदम लाल कर लूंगा और लड़की बन जाऊंगा। अरे बचाओ, मैं तो बॉक्सिंग करूंगा। ए हे ए हे।